this is the noise issue. मतलब डिह्यूमिडिफायर से काफी आवाज आ रहा है. फर्स्ट मशीन में जज करना है कि नॉइज कहाँ से आ रहा है. तो नॉइज आ रहा है तो मशीन में पहला फर्स्ट चेक करना है कि मशीन का जो टोटल बॉडी है, फ्रंट पैनल है, बैक पैनल है, वाटर टैंक है, मशीन का बेस्ट है, वो एवरीथिंग ओके है क्या नहीं, किधर टूटा तो नहीं है. मशीन के व्हील्स है वो प्रॉपर फिटेड है या नहीं है, किधर टूटे वगैरह नहीं है. मशीन का सरफेस है वो एकदम ओके, वो चेक करना है. दूसरी बात, फैन, अगर फैन मोटर की तरफ से आवाज आ रहा है तो चेक करना है कि स्विंग फ्लैप ओके है क्या नहीं, वो तो किधर टूटा नहीं है. फिर मशीन के अंदर कुछ कोई बात में होता है, कुछ मतलब लोअर फैन लोअर के अंदर एक वेंट है, वेंट के अंदर कोई पेन डालता है, बच्चे लोग रहेंगे तो कुछ डालते हैं, तो वो अंदर भी चेक करने के अंदर कुछ गया तो नहीं है. उसके बाद चेक करना है अगर फिर भी फैन ब्लोअर से आवाज आ रहा है तो फैन मोटर का ब्लोअर कवर खोल के देखना है ब्लोअर डैमेज तो नहीं है. तो इसको यहाँ से खोल के चेक करना है. खोल के बताता हूँ मैं. Is Satish there on this call? Satish, are you there? I'm not sure, sir. Let me check. I don't think he's there. So recently, Satish ji had helped us reduce the sound of ND690. हमने एक बहुत बड़े फैमिली को कुछ 20 मशीन दिया था ND690 का, तो उनका कुछ इशू आया कि नॉइज लेवल हाई लग रहा है. While noise level was normal, but उनको थोड़ा और कम करना था, तो उन्होंने कुछ अलग किया. वो मैं आशीष को बोलूंगा समझाने को. I can also demonstrate on the camera. I think we'll take another 10 minutes, yeah, and we'll close this session. हाँ, तो मैं बता देता हूँ जब तक आशीष फिनिश करता है. तो सतीश ने क्या किया, वो जो कंप्रेसर से जो कनेक्टेड है कॉपर पाइप्स ना, वो काफी टाइट थे. तो बिकॉज वो टाइट थे, टाइटनेस वाज कॉजिंग वाइब्रेशन इन कॉइल, इवेपोरेटर एंड कंडेंसर कॉइल, और वो वाइब्रेशन वाज गेटिंग ट्रांसफर टू द बॉडी. तो उन्होंने क्या किया, वो पाइप डिस्कनेक्ट किया, उसको थोड़ा फ्री किया और वापस से गैस रिचार्जिंग किया, जिसके वजह से द नॉइज लेवल ड्रॉप बाय 5 to 10%. So that was something very unique which Satish ji did for us. So sometimes वो फैक्ट्री में जब वो बनाते हैं ना, तो तभी the pipe may be fitted very firmly to the compressor, जिसके वजह से वाइब्रेशन बढ़ जाता है मशीन में. और पाइप्स के बीच में आप देखोगे तो there is something called a rubber kind of rubber which holds two pipes together. उसके बीच में फिट होता है, तो वो भी वाइब्रेशन घटाता है. ये रबर है वो. Yeah, thank you. हाँ, तो अभी हमने ये मशीन का फैन ब्लोअर का कवर निकाला है. तो फैन ब्लोअर भी चेक करना है तो किधर ये टूटा तो नहीं है. इसके जो ये वेंट्स है वो सारे चेक करने हैं. ये अलाइनमेंट है, अलाइनमेंट में भी किधर ब्रोकन है, अगर टूटा है तो वो भी चेक करना है. अगर ये टूटा रहेगा फिर भी नॉइज करेगा. दूसरी बात, मशीन में चेक करना है कॉम्प्रेसर. अगर ये कॉम्प्रेसर के नट बोल्ट है, ये भी किधर अगर लूज रहेंगे फिर भी नॉइज आएगा. ये लूज रहते हैं तो कंप्रेसर वाइब्रेट करते हैं, तो कंप्रेसर से टच होते हैं, तो इनके दोनों के बीच में एक साउंड ये होता है, तो वो साउंड बाहर आता है. तो ऐसे सब छोटे छोटे चीजें उस मशीन का फिटिंग, फैन ब्लोअर, फैन मोटर, कंप्रेसर, ये सब चीज नॉइज के लिए चेक करना है. सो ND690 में वो बॉडी में वाइब्रेशन बहुत था.
जो नया मॉडल्स आए हैं, अभी नया बैच जो आया है, वी फाइंड दैट उसमें बॉडी में बहुत वाइब्रेशन हो रहा है और वो हमिंग नॉइज आ रहा था. सो हमने यहाँ पर खोला था मशीन, तो वी कुड सेंस, हमको लग रहा था कि ये जो कॉपर पाइपिंग जो है, ये कंप्रेसर को जो कनेक्ट करके जो कॉइल में जा रहा है, ये थोड़ा टेंस ज्यादा था. तो हमने सब पहले तो बाकी सब हमने ट्राई किया, उसके नीचे पैडिंग देके, कंप्रेसर के नीचे पैडिंग देके, बुशिंग चेंज करके, मशीन को पैडिंग देके, बहुत सारा सब ट्राई किया हमने, तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ा. तो हमने वो जो पाइप है, ये पाइप को हमने जो जॉइंट है, आशीष आप जॉइंट दिखा सकते हैं क्या? ये जो कूलिंग कॉइल में जॉइंट दिखा सकते. ये जॉइंट जो है ना, हमने यहाँ से उसको खोला. ये जो सक्शन जो जा रहा है इसके अंदर, ये जॉइंट लगभग नीचे भी है, उधर जॉइंट नहीं है, ऊपर ये बीच में नीचे. हाँ, यहाँ पर किधर तो जॉइंट है इस 690 में, ये बेंड के ऊपर, ये जो यू बेंड है इसके ऊपर. तो वहां से हमने जब खोला, हाँ वहां पर लगभग, तो वहां से हमने जब खोला तो हमने देखा कि जो जॉइंट, जहां पर जॉइंट है, वो एक्चुअल जो ऊपर का पाइप है उसमें और जो जॉइंट में बहुत डिफरेंस है. ऑलमोस्ट 2 इंच का फर्क आ रहा था. उसका मतलब वो पाइप को वो फ्रीली नहीं जॉइंट हो रहा था. वो पाइप, वो ऊपर का पाइप और नीचे का पाइप, उसको जबरदस्ती ऐसे खींच के उसको जॉइंट करके फ्लेयरिंग किया हुआ था, उसको ब्रेजिंग किया हुआ था. तो हमने वो पाइप को चेंज करके, ये जो पाइप है कंप्रेसर का, वी चेंज दैट पाइप, और ऐसे उसको बेंड करके ऐसे किया कि वो बहुत इजीली चले गया उसके अंदर, ऊपर के पाइप में. तो उससे क्या हुआ कि बाद में हमने जब गैस चार्जिंग किया, हमने उसका नॉइस, तो हमिंग नॉइस तो ऑलमोस्ट नील ही हो गया था उसका. आशीष ने देखा था, आशीष भी था प्रेजेंट जब किया था. तो हमिंग नॉइस तो एब्सोल्युटली गया उसका, और ओवरऑल मशीन का वाइब्रेशन भी बहुत कम हो गया. अब ये क्या होता है कि ये सब कंपनीज में वो जो उनका कन्वेयर बेल्ट में ये जब एक सीरीज टू सीरीज बनते रहता है, एक पाइप कोई जगह पे बेंड होता है, ब्रेजिंग कोई और करता है, तो ब्रेजिंग करने वाले को ये नहीं मालूम होता है कि पाइप कैसे आता है, क्या मतलब, उसको तो खाली ब्रेज करना है, वो ही इज नॉट स्किल्ड इनफ टू अंडरस्टैंड ये सब. तो शायद ऐसे बनता है, ये सब मास प्रोडक्शन होता है, तो वो इतना ध्यान नहीं देते इसका. पर हमने जब इसको एक्सपेरिमेंट करके जब पाइप चेंज किया हमने, तो इसका आवाज बहुत सब्सटेंशियली रिड्यूस हुआ था. तो जस्ट आई वांटेड टू शेयर दैट कि अगर ऐसे वाइब्रेशन का इशू आता है या बहुत हमिंग नॉइज आता है, आप वो पाइपिंग जरा देखिए, आपको हाथ लगाने पे जो पाइप पर पकड़ेंगे आप, तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि वो बहुत टेंस रहता है पाइप कभी कभी. तो उसको थोड़ा चेंज करने से थोड़ा बहुत फर्क पड़ जाता है उसमें. So thank you. This was Satish ji's innovation to reduce the sound level, and it helped. Thank you very much. Thank you, Satish. Thank you, sir.